हमारे पास ये मैच एजेक्स कंप्लीट। ये देखो थर्मल आपका प्रिंटर आया हुआ था रिपेयरिंग के लिए, रिपेयर करके इसकी टेस्टिंग कर रहे हैं। अभी देखो ये स्लिप एकदम छपाई। ओके आ रही है, बिल्कुल नया जैसा बना दिया, वो भी बहुत कम कीमत में। नया जैसे छपाई करता है सेम टू सेम छपाई आएगी। एकदम ओके। प्रिंटर नया कर दिया बहुत ही कम कीमत में। आर के हाइड्रोलिक, हिसार, हरियाणा। प्रिंटर भी रिपेयर करते हैं, उसके साथ साथ सीबीसी भी हमारे यहाँ रिपेयर होती हैं, एवं प्रेशर ट्रांसड्यूसर भी रिपेयर करते हैं हम लोग। आर के हाइड्रोलिक, हिसार। इसके स्पेयर पार्ट भी हमारे पास सभी प्रकार के एकदम अवेलेबल ओके आ होते रही है हैं। छपाई। इलेक्ट्रिकल, हाइड्रोलिक, मैकेनिकल सभी प्रकार के पार्ट्स हमारे पास अवेलेबल है। कॉन्टैक्ट नंबर 8290072376। थैंक यू। हो गया।